रोज बोले जाने वाले इंग्लिश वाक्य। वह खेलता ही रहता है, तुम हंसते ही रहते हो, तुम्हारा भाई रोता ही रहता है, वे लोग नाचते ही रहते हैं। चलिए इसको बनाने के नियम जानते हैं। सबसे पहले सब्जेक्ट, उसके बाद डू डज। डू डज का इस्तेमाल हम सब्जेक्ट के हिसाब से करेंगे। उसके बाद नथिंग प्लस बट प्लस वर्ब का पहला फॉर्म। चलिए हम कुछ उदाहरण के द्वारा जानते हैं। वह खेलता ही रहता है, ही डज नथिंग बट प्ले। तुम हंसते ही रहते हो, यू डू नथिंग बट लाफ। वह नाचती ही रहती है, शी डज नथिंग बट डांस। राहुल पढ़ता ही रहता है, राहुल डज नथिंग बट रीड। अब आप इसे खुद बनाइए। वह लिखता ही रहता है, तुम गाते ही रहते हो, वे लोग दौड़ते ही रहते हैं,